नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। दोस्तों, सोचिए कि आप किसी सेमिनार या इंटरव्यू में बैठे हुए हैं जहां पिन ड्रॉप साइलेंस है और अचानक से आपको तेज खांसी शुरू हो जाती है। तो ऐसे में आप क्या करेंगे? दोस्तों, इस एम्बैरेसिंग सिचुएशन से डील करने के लिए आज मैं लेकर आया हूं आपके लिए एक छोटा पैकेट बड़ा धमाका, जिसकी कीमत सिर्फ और सिर्फ 5 रुपए है। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। दोस्तों, ये है झंडू का कफ सिरप, जो आप जब चाहे जहां चाहे अपनी पॉकेट में रख सकते हैं और जैसे ही आपको खांसी शुरू हो, इसको फाड़ के पी लेना है और आपकी चुटकियों में खांसी एकदम सही हो जाएगी। दोस्तों, अब आप सोच रहे होंगे कि ये 5 रुपए में क्या ही असर करेगा, तो मैं आपको बता दूं कि खांसी का सबसे ज्यादा बिकने वाला प्रोडक्ट है। अच्छा, सस्ता और कन्वीनियंट होने के साथ लोग इसे लेना काफी पसंद करते हैं। दोस्तों, ये 5 रुपए का कप सिरप दुकानदारों को सिर्फ 2 रुपए का पड़ता है और ये मार्केट में 5 रुपए का बिकता है।